वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा राइटिंग टेस्ट जारी है, तो इस वक्त मैं दावत दूंगी अमना शरीफ को कि वो आए और अपना टाइपिंग टेस्ट दें। जी अमना शरीफ रेडी हैं आप टेस्ट के लिए? जी टॉप है आपका। अच्छा एक क्वेश्चन पूछेंगे, आप ये बता दें कि इस एरिया को क्या कहते हैं। ठीक है चले आता फिर ज़्यादा भी होना चाहिए आपका ये वाला, ठीक है। ये ज़्यादा देर तक होना चाहिए, फिर नज़दीक फिर दूर, ठीक है। इसके बाद एक टेस्ट और है, वो भी दे दिया एक और है। और मिस्टेक्स नहीं है, ठीक है। तो आपके मार्क्स आए 25 में से